हेलो फ्रेंड, हम लोग आए गाइस, तो आज हम जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं? दिघा जा रहे हैं। जा रहे हैं गंगा स्नान। जितना पाप पुण्य सब धो धा देंगे। तो देख लीजिए, हम देखिए सब पापी सब बैठे हुए हैं। और सब मिलके जा रहे हैं। तो अब वहाँ जाते हैं, उसके बाद फिर से बताएंगे क्या क्या आगे करेंगे। ठीक है, सी यू इन नेक्स्ट। देख सकते हैं यहाँ गंगा घाट का व्यू। मरीन ड्राइव यहाँ भी चलाएंगे वहाँ पे लेके। देखिए देखते हैं। देखिए bye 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 bye